तो आपने देखा कितना मजेदार लग रहा था। अब इसी को देखते हैं विदाउट ऑडियो इफेक्ट के। बिल्कुल भी मजा नहीं आया। अभी आप देखें ये कितने ऑडियो मैंने इसमें लगा रखे हैं। ऑडियो इफेक्ट का जो रोल होता है वो आपके वीडियो में बहुत ही ज्यादा होता है और बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। बिना ऑडियो इफेक्ट के आपकी वीडियो बिल्कुल बोरिंग सी लगती है। अब इसके सभी ऑडियो मैं ऑन कर दे रहा हूं और आपको मैं बताता हूं कि इस वीडियो में मैंने ऑडियोज ये कैसे लगाए थे और कहां-कहां से मैं ऑडियो लेकर के आया हूं।